मुस्तकिल बोलता ही रहता हूँ और वो खामोश सुनती रहती है। न जाने अंदर ही अंदर क्या जुल्मों के जाले बुनती रहती है। और जो है नामुमकिन उस चीज़ के लिए रोज़ तुमसे लड़ता हूँ। और क्या सितम है कि इतने जुल्मों के बाद पहले से ज़्यादा तुम पे मरता हूँ। तो शुरुआत करते हैं पहले उनके लिए है जो अब नहीं है कि शाखों से टूटे पत्ते कभी शाखों से सवाल नहीं करते। शाखों से टूटे पत्ते कभी शाखों से सवाल नहीं करते। अगर वो बिछड़ कर खुश है तो खुश रहे। हम भी अब किसी खुदगर्ज बेवफा के लिए दिल में मलाल नहीं करते। और जिनको सलीके वफा मालूम नहीं उनसे वफा की जिनको सलीके वफा मालूम नहीं उनसे मोहब्बत की उम्मीद क्या ही करे। उनकी अदा होती है हर किसी को अपना बनाने की, मगर वो कभी इश्क में कमाल नहीं करते। ये शायरी उनके लिए है। मतलब जब आप इश्क में होते हैं तो आपको वो इंसान बेहद खूबसूरत लगता है। तो उस टाइम पे मैंने लिखा था कि कभी देखो जो खुद को मेरी नज़र से मुझे सुनहरे ख्वाब से लगते हो। कभी देखो जो खुद को मेरी नज़र से मुझे सुनहरे ख्वाब से लगते हो। लगते होंगे प्यारे चांद सितारे किसी और को, मुझे इन सबसे प्यारे नायाब से लगते हो। और एक तेरा ही चेहरा है जिसे देखकर थकती नहीं है मेरी आंखें। एक तेरा ही है चेहरा जिसे देखकर थकती नहीं है मेरी आंखें। इन दुनिया के तमाम खूबसूरत चेहरों से परे तुम मुझे बेहतरीन लाजवाब से लगते हो। धन्यवाद। एक फीलिंग ऐसी होती है कि जब आप इजहार कर रहे होते हो और सामने वाले की तरफ से इनकार भी नहीं आ रहा है लेकिन बात आगे भी नहीं बढ़ रही, तो उस फीलिंग पे मैंने लिखा था कि मुस्तकिल बोलता ही रहता हूँ और वो खामोश सुनती रहती है। मुस्तकिल बोलता ही रहता हूँ और वो खामोश सुनती रहती है। न जाने अंदर ही अंदर क्या जुल्मों के जाले बुनती रहती है। और जो है नामुमकिन उस चीज़ के लिए रोज़ तुमसे लड़ता हूँ। और क्या सितम है कि इतने जुल्मों के बाद पहले से ज़्यादा तुम पे मरता हूँ। जैसे एक फीलिंग मतलब एक सिचुएशन आता आपकी लाइफ में आता है कि जब वो पर्सन छोड़ के चला जाता है और ये रीज़न देता है कि मेरे जैसे और भी तो मिल जाएंगे तुम्हें, या सिर्फ मैं ही क्यों। तो मैंने इस पे लिखा है कि इस टूटे दिल में फिर से वो एतबार कहाँ से लाऊं। इस टूटे दिल में फिर से वो एतबार कहाँ से लाऊं। जो खोया है मोहब्बत तुझ में वो फिर प्यार कहाँ से लाऊं। और कई रातें जो काटी है बेचैनियों में तेरे एक दीदार के खातिर। कई रातें जो काटी है बेचैनियों में तेरे एक दीदार के खातिर। फिर से इन आंखों में वो बेचैनी और इंतजार कहाँ से लाऊं। और तू जो कहती है कि और भी तो लड़कियां हैं इस जहां में। और तू जो कहती है कि और भी तो हैं लड़कियां इस जहां में। तो तू ही बता दे कोई है तुझसा या कोई तुझसा बना दे। फिर से मैं वो मूर्तिकार कहाँ से लाऊं। धन्यवाद। और लाइफ में आपको एक स्टेज आता है जब मतलब न्यूट्रल फीलिंग होता है, मतलब आपको ज़रूरत भी नहीं होती किसी की। तो उस पर है कि ज़िंदगी के इस मोड़ पे आ खड़ा हूँ। ज़िंदगी के इस मोड़ पे आ खड़ा हूँ, ना अब किसी से कोई शिकवा ना कोई शिकायत बची है। ज़िंदगी के इस मोड़ पे आ खड़ा हूँ, ना अब किसी से कोई शिकवा ना कोई शिकायत बची है। नहीं ना ही बिगड़े नवाब हैं हम, और ना ही अब कोई शराफत बची है। ना ही किसी के इश्क को तरसते हैं हम, ना अब हम किसी के ज़रूरत हैं। खुद से मोहब्बत करना सीख लिया है मैंने, पहले से ज़्यादा ज़िंदगी खूबसूरत है अब। एक खूबसूरती पे लिखा है कि तेरे होठ जैसे सुर्ख लाल गुलाब है, तेरी आंखें जैसे छलकती शराब की जाम। तुम्हारे होठ जैसे सुर्ख लाल गुलाब है, तुम्हारी आंखें जैसे छलकती शराब की जाम है। तुम्हारे गालों की ये लालिया जैसे तड़पती धूप की शाम है। तुम्हारे गेस हुए जैसे सावन की घटा है। तुम्हारी मुस्कान जैसे इंद्रधनुष की छटा है। तुम्हारी चाल जैसे किसी मदमस्त मोरनी की चाल है। जब से देखा है तुम्हें दिल हुआ बेहाल है। क्या हुस्न है क्या हाल है मेरे ख्वाबों की रानी, तू बड़ी बेमिसाल है। तो एक फीलिंग होती है कि जब आप दूसरी बार मोहब्बत करने जाते हैं तो उस पर है कि वो कहती है कि मैं झूठ नहीं बोलती। ये कहकर न जाने उसने कितने सच छुपा लिए। किसी को बाबू किसी को सोना किसी को जादू किसी को टोना, ये करके न जाने उसने कितने महबूब बना लिए। और एक शायरी है वो फिल्टर वाली लड़कियों के लिए जो
बातों में भी फिल्टर, चेहरे पे फिल्टर, रिलेशनशिप में भी फिल्टर, हर एक जगह फिल्टर है कि चेहरे पे चेहरे न जाने कितने चेहरे लगा रखे हो, आंखों में ख्वाब किसी और के, होठों पे नाम किसी और का सजा रखे हो, और जिसे देखते हो बरबस यूं ही मुस्कुराते हो, न जाने अपनी अदाओं से कितने को मोहरे बना रखे हो। थैंक यू, धन्यवाद।